न्यू जलपाईगुड़ी थाना की सफेद पोशाक पुलिस द्वारा गोपनीय सूत्रों के आधार पर करीब 1 लाख रुपयों की नशे की दवाइयां जब्त। सिलीगुड़ी हैदरपाड़ा निवासी रिपन पाल को गिरफ्तार किया गया। पुलिस सूत्रों से पता लगा है कि सिलीगुड़ी से फूलबाड़ी में उक्त व्यक्ति नशीली टैबलेट और बहुत सी कफ सिरप बिक्री करने के लिए लाया था। पुलिस ने पहले से ही उक्त व्यक्ति को पकड़ने के लिए जाल बिछाया और मंगलवार को 3 बत्ती इलाका से नशीली दवा के साथ रंगे हाथों गिरफ्तार किया। मंगलवार को उक्त व्यक्ति को जलपाईगुड़ी अदालत में पेश किया गया।